छींक पे अल्हम्दुलिल्लाह कहना। इज़ा अतस अहदुकुम फलियकुल अल्हम्दुलिल्लाह। जब तुम में से किसी को छींक आए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे। अहम नुकात: छींक के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। जवाब में यरहमुकल्लाह कहना सुन्नत है। फिर छींकने वाला यहदीकुमुल्लाह व युस्लिहु बालुकुम कहे। मुख्तसर खुलासा: ये इस्लामी आदाब और मुसलमानों के हुकूक में शामिल है।